नमस्कार भाइयों, मैं सुमित चीमा स्वागत करता हूं आपका आज की एक नई वीडियो के अंदर। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं भाइयों स्वराज 733 FE 2 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर के बारे में। बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है, 2022 मॉडल ट्रैक्टर है भाइयों ये। और इसके अंदर 2022 के अंदर क्या कुछ चेंज हुए हैं, क्या कुछ इसके अंदर नए फीचर आते हैं, सारा कुछ कवर करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। साथ में आपको बताएंगे इसकी डीजल खपत के बारे में कि इसकी जो डीजल खपत है वो कैसी है, और आपको ये भी बताएंगे कि इस ट्रैक्टर के साथ में आप क्या कुछ इंप्लीमेंट चला सकते हो, और लास्ट में आपको ये भी बताएंगे कि इस ट्रैक्टर को आप किस प्राइस के अंदर खरीद सकते हो। तो सारा कुछ आज की इस वीडियो में ही होने वाला है भाइयों। मैन्युफैक्चरिंग चार्ट आपको एक बार मैं दिखा देता हूँ इसका। ये आप देख लो 2022 की इसकी जो है भाइयों मैन्युफैक्चरिंग है। तो बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल ट्रैक्टर है। वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना, काफ़ी ज़्यादा शानदार वीडियो होगी आज की आप लोगों के लिए ये। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके ओवरऑल फीचर्स की, इसके प्राइस की। तो सबसे पहले आप इसका डिज़ाइन देख लो। जो इसका डिज़ाइन है ना भाई वो 744 वाला ही डिज़ाइन, सेम इसका डिज़ाइन है। हेडलाइट भी उसी तरीके की डिज़ाइन कर रखी है, बट इसका जो कलर है ना भाई वो येलोइश टाइप का है, कुछ प्रॉपर वाइट नहीं है। येलोइश और रेड कलर का कॉम्बिनेशन इसका दे रखा है। यहाँ पर फ्रंट का जो लुक है वो भी आपको 744 वाला ही देखने को सेम मिलता है। और यहाँ पर आप देखोगे तो स्वराज की जो बैजिंग है वो रेड कलर के साथ में दे रखी है, जो कि एक मैं कहूँगा कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़बरदस्त स्वराज ने दे रखा है इसके अंदर। साइड प्रोफाइल की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख लो स्वराज की बैजिंग है, 733 FE की बैजिंग है। बोनेट जो है इसका वो अभी भी साइड से ही ओपन होता है भाइयों। यहाँ पर आप देखोगे तो इसके अंदर जो स्टीयरिंग है ना भाइयों वो मैकेनिकल स्टीयरिंग आपको मिल जाता है, और इसके अंदर नॉन एडजस्टेबल आपको फ्रंट एक्सल भाइयों मिलेगा। मैं बात अगर कर लूँ भाइयों इसके इंजन की, तो इसके अंदर आपको 3 सिलेंडर का 2519 सीसी का 35 HP का इंजन देखने को मिलता है, जो कि बॉस के ही इनलाइन फ्यूल पंप के साथ में ये आता है। 134 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क ये जो इंजन है वो प्रोड्यूस करता है भाइयों। और ये जो इंजन है ना भाइयों ये वाटर कूल्ड इंजन है, एयर कूल्ड इंजन नहीं है। और यहाँ पर आप देखोगे तो इसके अंदर जो एयर क्लीनर है ना भाइयों वो इसके अंदर ऑयल बार टाइप का प्री क्लीनर के साथ में आने वाला ही एयर क्लीनर आपको देखने को मिलता है, जो कि एयर को काफ़ी अच्छे से फिल्टर करके तब इंजन के अंदर सप्लाई करता है भाइयों। यहाँ पर नीचे की तरफ आप आओगे तो डुअल इसके अंदर डीजल फिल्टर लगाए गए हैं, वाटर सेपरेटर लगाया गया है डीजल से पानी को अलग करने के लिए। और यहाँ पर जो फ्रंट टायर है ना इसके अंदर वो 60016 के दे रखे हैं, जो कि इसके अंदर फ्रंट टायर हैं वो C8 के दे रखे हैं। और बात अगर बैक टायर की कर लो ना भाइयों तो बैक टायर भी इसके अंदर C8 के ही दे रखे हैं, जो कि 12/4/28 के बैक टायर इसके अंदर दे रखे हैं। और अगर मैं बात कर दूँ ना भाई अब इसके प्लेटफॉर्म की, उससे पहले डीजल टैंक की बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर आपको अराउंड 45 लीटर का डीजल टैंक देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर ये की लॉक भी दे रखा है इसके अंदर, जिससे कि आप अपने डीजल टैंक को लॉक कर पाएँ। यहाँ पर मैं बात करूँगा अगर भाइयों इसके प्लेटफॉर्म की, तो प्लेटफॉर्म आपको सेम 744 वाला ही देखने को मिलेगा। बीच में काफ़ी बड़ा बम्प है, सेंटर शिफ्ट ही गियर बॉक्स है इसके अंदर, स्लाइडिंग प्लस कॉन्स्टेंट मैच गियर बॉक्स इसके अंदर ये दे रखा है। क्लच की बात करूँगा तो इसके अंदर आपको सिंगल क्लच का ऑप्शन मिलता है, डुअल और डबल क्लच का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। और यहाँ पर आप देखोगे तो ये PTO के लिए लीवर दे रखा है, जिससे कि आप अपनी PTO को इंगेज डिसंगेज कर सकते हो। ये जो ट्रैक्टर है ना भाइयों ये सिंगल PTO के साथ में ही आता है। यहाँ पर आप देखोगे तो इसके अंदर जो टूल बॉक्स है वो यहाँ पर दे रखा है, फाइबर का टूल बॉक्स है। छोटा मोटा सामान अपना आप काफ़ी इजीली कैरी इसके साथ में कर सकते हो। अब मैं प्लेटफॉर्म के ऊपर चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ। सीट आप देख लो, सीट भी ऑलमोस्ट सेम आपको 744 वाली ही इसके अंदर दी गई है। जो सबसे पहले तो डैशबोर्ड आप इसका एक बार चेक कर लो। जो डैशबोर्ड है ना भाई वो डैशबोर्ड भी इसके अंदर सेम आपको मिलता है 744 वाला ही, कोई चेंज नहीं है उसके अंदर। पूरे का पूरा जो डैशबोर्ड है वो एनालॉग है, ना तो इसके अंदर आवर मीटर डिजिटल है ना इसके अंदर RPM मीटर। पूरे का पूरा जो डैशबोर्ड है वो एनालॉग डैशबोर्ड दिया गया है। यहाँ पर कंपनी को थोड़ा सा चेंज, अपना ओपिनियन दूना तो करना चाहिए था, इसको डिजिटल कंपनी अगर कर देती तो और ज़्यादा बेटर ये हो सकता था, बट पूरा एनालॉग डैशबोर्ड है। स्टीयरिंग की बात करूँगा तो स्टीयरिंग काफ़ी बड़े साइज़ का है, जैसे कि इसके अंदर नॉर्मल स्टीयरिंग है, पावर स्टीयरिंग नहीं है। तो स्टीयरिंग का साइज़ काफ़ी बड़ा है यहाँ पर। और स्वराज की बैजिंग यहाँ पर स्टीयरिंग के बीच में भी दे रखी है भाइयों। अब मैं इसके प्लेटफॉर्म के ऊपर जैसे कि बैठा हूँ और आपको इसका प्लेटफॉर्म में दिखाने की कोशिश करूँ ना भाइयों, तो इसका प्लेटफॉर्म के अंदर स्पेस काफ़ी कम रह जाता है, क्योंकि जो गियर बॉक्स है ना भाई वो सेंटर शिफ्ट ही गियर बॉक्स इसके अंदर दे रखा है कंपनी ने, जो कि इसके अंदर हाई लो गियर बॉक्स है। 4 आपको फॉरवर्ड और 1 रिवर्स, यानी कि टोटल इसके अंदर आपको 8 फॉरवर्ड प्लस 2 रिवर्स गियर देखने को मिल जाते हैं। ये इसके अंदर यहाँ पर की लगती है, जिससे कि आप इसको ऑन ऑफ करते हो। और ट्रैक्टर को बंद करने के लिए लीवर जो है ना वो यहाँ पर दे रखा है, काफ़ी अंदर की तरफ ये दे रखा है। ये इसकी हैंड वाली रेस है भाइयों, और ये इसके हाइड्रोलिक कंट्रोल हैं, एक DC लीवर है और एक इसके अंदर PC लीवर है। और इसके अंदर जो डिफरेंशियल लॉक है ना वो भाइयों नहीं दिया गया है। ये आप देखोगे तो पैर वाली रेस यहाँ पर दे रखी है, जिससे कि आप अपनी पैर वाली रेस को कंट्रोल कर सकते हो, पैर एक्सीलेटर को कंट्रोल कर सकते हो।
और यहाँ पर आप देखोगे ना ये फुट रेस्ट इसके अंदर दे रखे हैं, जिससे कि अगर आप ट्रैक्टर को लंबे समय तक चला रहे हो, आपको गियर वगैरह चेंज नहीं करना, ब्रेक का यूज़ नहीं करना, तो आप इनके ऊपर स्मूथली पैर रख सकते हो, जिससे कि जो डीजल खपत है ना भाई उसके ऊपर भी इफेक्ट कहीं ना कहीं पड़ता है। जिसके लिए हमने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, उसको आप चेकआउट कर सकते हैं कि क्लच पर पैर रखकर ट्रैक्टर चलाने से कितना इफेक्ट पड़ता है ट्रैक्टर के ऊपर और डीजल खपत के ऊपर। अब भाइयों मैं बात कर लेता हूँ, इसके पिछले हिस्से की तरफ चलूँगा और फिर उसके बाद में आपको इसकी मैं आवाज़ भी सुनाऊँगा ट्रैक्टर की। उससे पहले आपको मैं इसका चार्ट दिखा देता हूँ एक बार। ये आप देख लो 20.6 किलोवाट की पीटीओ पावर है, 272 ग्राम पर किलोवाट की एसएफसी है भाइयों इसकी, जो कि काफ़ी ज़्यादा है अपनी श्रेणी के हिसाब से। ये इसकी मैन्युफैक्चरिंग है, दूसरे महीने 2022 की मैन्युफैक्चरिंग है भाइयों इस ट्रैक्टर की। और भाइयों अब चलते हैं इसके पिछले हिस्से की तरफ और बात कर लेते हैं इसके पिछले हिस्से की। तो यहाँ पर आप देखोगे जो इसका रियर एक्सल है ना, उसके बारे में बता देता हूँ। जो रियर एक्सल है वो बुल गियर ड्राइव के साथ में आता है। स्ट्रेट टाइप के एक्सल आपको मिलते हैं। बुल गियर सिस्टम का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है भाइयों, जिससे कि जो खिंचाई है ट्रैक्टर की वो बढ़ जाती है और क्राउन पिनियन टूटने की दिक्कत वगैरह जो है ट्रैक्टर के अंदर वो भी नहीं आती। और यहाँ पर मैं सेंसिंग की बात करूँगा तो कंप्लीट जो है 3 पॉइंट सेंसिंग के लिए दे रखे हैं, जिससे कि आप उनमें ड्राफ्ट के अनुसार अपनी टोपलिंग को ऊपर नीचे कर सकते हो। हिच को भी आप एडजस्ट कर सकते हो, उसके लिए प्रॉपर ये फिटमेंट दी गई है। पीटीओ की बात कर लो ना भाइयों तो इसके अंदर आपको सिंगल पीटीओ का ही ऑप्शन मिलता है, जैसे कि यहाँ पर स्टिकर भी लगा हुआ है। पीटीओ एचपी की बात कर लो ना भाई तो इसके अंदर आपको अराउंड 27 एचपी की पीटीओ पावर देखने को मिल जाती है। और ये इसके अंदर जो डिस्ट्रीब्यूटर है ना सिंगल, आपको इसके अंदर डिस्ट्रीब्यूटर भी मिल रहा है भाइयों आपको। और ये आप देखोगे तो पीछे की तरफ 12 वोल्ट का सॉकेट है ट्रॉली वगैरह में लाइट फिटिंग करने के लिए। और ये पीछे की तरफ आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है और साथ में ही बोतल होल्डर मिल जाता है। छोटी मोटी बोतल वगैरह आप काफ़ी इजीली कैरी इसके साथ में कर पाओगे। और ये जो है इसके अंदर एक सेपरेट बॉक्स टाइप लगा दिया है, जिसके अंदर आप 12 वोल्ट का चार्जर लगाकर अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हो और यहीं पर रख भी सकते हो। कंप्लीट ये केस कंपनी ने इसके अंदर दिया है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी बेटर है। ये इसको हर कंपनी को आज के टाइम में देना चाहिए। और यहाँ पर मैं बात कर लूँ ना भाइयों अगर इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी की, तो इसके अंदर आपको अराउंड 1500 kg की लिफ्टिंग कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। साइड में जैक सिस्टम दे रखा है, जो कि हेल्प करता है जब आप कोई भी इम्प्लीमेंट पीछे कैरी कर रहे हो तो इधर उधर ना हिले, उसके लिए ये हेल्प में काम में आता है भाइयों। तो ये तो हो गया भाइयों इसके ओवरऑल फीचर्स। अब मैं आपको इसको स्टार्ट करके एक बार इसकी आवाज़ भी सुनाने की कोशिश करता हूँ भाइयों। तो भाइयों जैसे कि सबसे पहले मैं ट्रैक्टर को न्यूट्रल कर लेता हूँ और उसके बाद में मैं ट्रैक्टर को स्टार्ट करता हूँ। अब आप लोग आवाज़ सुनेंगे इसकी। ये थोड़ा सा भाइयों बफरिंग करती है, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम गैप ये कर देती है। जैसे ही मैं आरपीएम बढ़ाता हूँ तो थोड़ा सा ये लेट रेस्पॉन्स करती है यहाँ पर इसकी जो सुइयाँ है, क्योंकि ये एनालॉग है पूरी तरीके से जो मीटर है इसके अंदर। तो भाइयों इसकी आवाज़ आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताइएगा। अब मैं भाइयों इसके प्राइस के बारे में बात कर लेता हूँ और बात कर लेता हूँ इसके पीछे अगर आप इम्प्लीमेंट चलाना चाहते हो तो क्या कुछ चला सकते हो। तो सबसे पहले भाइयों रूटावेटर की बात मैं कर लूँ, सबसे ज़्यादा काम में आने वाला इम्प्लीमेंट जो है वो बन चुका है रूटावेटर। तो इसके पीछे आप 5 से लेकर और 6 फीट का रूटावेटर चला सकते हो। डिपेंड करता है आपकी सोइल कंडीशन के ऊपर कि आपके वहाँ पर सोइल कैसी है। बाकी कल्टीवेटर की बात करूँ तो 7 से लेकर और 9 फाली तक का कल्टीवेटर आप इसके पीछे मीडियम सोइल के अंदर चला सकते हो। डीजल खपत की बात करूँ तो अराउंड इसकी जो डीजल खपत है वो 4 से लेकर 5 लीटर के अराउंड ही रहेगी। बाकी डिपेंड करता है भाइयों कि ड्राइवर इसको किस तरीके से ऑपरेट कर रहा है, किस तरीके से चला रहा है। अब अगर बात मैं कर लूँ ना भाइयों इसकी प्राइस की, तो इसकी जो प्राइस है ना भाइयों वो अराउंड 5,60,000 से लेकर और 6 लाख के अराउंड इसकी प्राइस है। थोड़ा बहुत प्राइस में आपको डिफरेंस देखने को ज़रूर मिल सकता है। अधिक जानकारी के लिए आप अपने नज़दीकी डीलर पर जाकर संपर्क कर सकते हैं। तो ये थी भाइयों कंप्लीट वीडियो स्वराज 733 FE ट्रैक्टर की। आपको इसकी आवाज़ किस तरीके की लगी, आपको इसके फीचर कैसे लगे, ओवरऑल सारा कुछ आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा हमें। अगर कोई भी सुझाव या सवाल है तो बेझिझक आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो। बाकी भाइयों अगर वीडियो आपको ये पसंद आई हो ना, क्योंकि मेहनत काफ़ी लगती है वीडियो को शूट करने में, तो लाइक ज़रूर कर दिया करो। आपको 1 सेकंड ही लगेगा लाइक करने में। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि इसी तरीके की नई नई वीडियोज़ आपको देखने को मिलती रहेंगी। पास वाले बेल आइकन को भी ऑन कर लो, ताकि आपको जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन उसका मिल जाए। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो पेज को भी हमारे फॉलो कर लो।
ताकि यहाँ पर भी आपको ऐसी ही नई नई वीडियोस देखने को मिलती रहें। फिर मिलेंगे भाइयों इसी तरीके की किसी और वीडियो को लेकर। तब तक के लिए हृदय की गहराइयों से मुस्कुराहट के साथ प्रेम पूर्वक धन्यवाद।